स्वागत है आपका। दौड़ती भागती ज़िंदगी में आज हर किसी को खांसी होना आम बात हो गई है। उसी के लिए मैं सिरप लाया हूँ, फॉरेक्स टी एक्स सिरप, जिसको 100 ml पैक का मेरे पास अवेलेबल है, जिसकी एमआरपी 155 रुपये है। फॉरेक्स डी एक्स, ये एक चर्चित नाम है, ये आपने भी सुना होगा। फॉरेक्स डी एक्स सिरप जो कि ईज़िली अवेलेबल है मार्केट में। आप हर किसी मेडिकल पर जाओगे तो आपको ईज़िली अवेलेबल मिल जाएगा। और इसको ड्राई कफ, कोल्ड और सॉर थ्रोट के लिए इसका यूज़ किया जाता है। सूखी खांसी, कफ की शिकायत हो तो कफ के लिए भी दिया जा सकता है, और थ्रोट में प्रॉब्लम हो तो उसके लिए भी दिया जा सकता है। इसको 2 साल से ऊपर वाले बच्चों को दे सकते हैं, और डॉक्टर के हिसाब से 5 साल के बच्चों को 2.5 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद दे सकते हैं। और 18 से 19 साल वाले बच्चों या 20 साल के बच्चों या एक एजेड इंसान को एक एक ढक्कन सुबह शाम देने की सलाह करते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डॉक्टर से मिलें, संपर्क करें। धन्यवाद।